दोस्तों ये है माइकल लैट्यूटो। ये किसी नॉर्मल इंसान की तरह खाना नहीं खाते, बल्कि ऐसा ऐसा चीज खाकर निकल जाते हैं जिसे नॉर्मल इंसान देखकर चकरा जाए। इन्होंने अपने पूरे जीवन में 18 बाइसिकल, 60 टीवी, 2 बेड और 15 सुपरमार्केट वाली ट्रॉली और भी बहुत सी चीज खाकर लोगों के होश उड़ा दिए। दोस्तों ये तो अभी ट्रेलर था, लेकिन जब इसने एक प्लेन खाया तो पूरी दुनिया दंग रह गई। इसने 1978 में चेस्ना 150 नाम का एक प्लेन खा डाला, जो कि किसी अजूबे से कम नहीं था। लेकिन आज इस दुनिया में ये नहीं है, क्योंकि 2007 में इनकी मृत्यु हो गई थी। तब इनकी उम्र मात्र 57 साल की थी।